मार्केट में घूमते हुए आपने किसी भी दुकानदार के पास एक छोटा सा बॉक्स जरूर देखा होगा, जिस पर पेमेंट करते ही एक मैडम की सुरीली सी आवाज आती है कुछ इस तरह। लेकिन क्या आपको पता है ये छोटा सा साउंड बॉक्स कैसे काम करता है और पेटीएम सालाना इससे कितनी कमाई करता है? मैं बताता हूँ। देखिए, जैसे हमें अपना फ़ोन चलाने के लिए एक सिम और सिम में हर महीने रिचार्ज करवाना पड़ता है, ठीक वैसे ही इस साउंड बॉक्स के लिए भी एक सिम की ज़रूरत पड़ती है, जिसके लिए दुकानदार को हर महीने 125 रुपये पे करने पड़ते हैं, जिसे पेटीएम रिचार्ज के तौर पर नहीं बल्कि सब्सक्रिप्शन फीस के तौर पर चार्ज करता है। और यही इसकी कमाई का जरिया है, जिससे पेटीएम सालाना 300 करोड़ रुपए से ज़्यादा की कमाई करता है। ऐसी ही अमेजिंग जानकारी के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।